अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूँ फ़ाहद जावेद और आप देख रहे हैं। इस वक्त मैं लाया हूँ आपको जानवरों की वीडियो जो है ना बच्चे कह रहे थे कब से कम बताएं, तो ये गार्डन जमात खाना गार्डन इसमें खड़े हुए हैं। अगर आपको चाहिए तो ये ले लो। ये क्या प्राइस है भाई इसकी? 200 रुपये। ये क्या है ये? है चूधा, देसी चूधा 200 रुपये की जोड़ी, 200 रुपये की जोड़ी है। और ये बटेर है, ये कितने की? ये 250 रुपये की जोड़ी है। और ये कबूतर ये कितने के? 2500 रुपये पेयर जोड़ा, 2500 रुपये जोड़ा है ये। और ये क्या है? फाख्ता की जो मिसाल है, ये क्या हिसाब है? 500 रुपये जोड़ा है। ठीक है भाई। क्या नाम है आपका? सलीम भाई। अरे पहले भी बनाई मैंने सलीम भाई, अब शेरशाह में। हाँ अब यहाँ आ गए। हाँ सलीम भाई की पहले भी वीडियो बनाई थी शेरशाह में, अब ये यहाँ आ गए। बच्चे मेरे को बोल रहे थे जानवरों की बनाओ। ठीक है, तो ये अपना कहाँ पर है, कौन सा इलाका? ये मच्छी मार्केट, गार्डन ईस्ट मच्छी मार्केट में। ठीक है, इनके पास सारी वैरायटी हैं। ये आम से वो कबूतर, ये जंगली कबूतर, ये क्या रेट है? ये 200 रुपये का, 200 रुपये का एक जंगली कबूतर। और ये बत्तख, ये बत्तख 450 रुपये पेयर है भाई। ये 400 रुपये पेयर है टाइगर पेंच। ये फाख्ता, ये बड़ी वाली, वो छोटी थी। ये बड़ी वाली फाख्ता 400 रुपये, 1200 रुपये पेयर है। ये बुलबुल है, ये बुलबुल होती है, 300 रुपये पेयर है ये। और ये तीतर जो है ना 2000 रुपये जोड़े। ये भाई जंगली कबूतर, ये मैना, ये कितने का? 500 रुपये पेयर है। ये रेबिट है, 500 रुपये पेयर है। ये रेबिट है, ये 1200 रुपये पेयर। ये जर्मन टाइप है भाई, ये देखा, 2500 रुपये का पेयर है, जर्मन टाइप है। ऊपर हरे तोते भी हैं। ये कैसा? 3500 का एक। बोलता है ये? पट्टे सीखने वाले हैं, इसको आप सिखाओगे। तो ये है भाई। ठीक है, आपका क्या नंबर क्या है? मोबाइल नंबर आपको पहले दिया था। हाँ दोबारा दो ना, वो तो इतना पुराना हो गया। अभी बच्चे बोल रहे हैं बताओ। देखिए मेरे पीछे पड़ गए। आप नंबर लिख लें। हाँ दोनों है। हाँ भाई, ये देखें, ये इनका कार्ड है। ठीक है, ये भाई सलीम परिंदे वाले। ठीक है, ये इनका नंबर है 0303938546। ये नंबर है, व्हाट्सएप है? नीचे वाला व्हाट्सएप है, ऊपर वाला व्हाट्सएप है, और नीचे वाला नंबर है 034124511076। ठीक है भाई, तो आप रब्ता करो इनसे अगर आपको जो भी चाहिए हो। तो ये आपको डिलीवरी का सिस्टम है, कोई ऑर्डर दे दो, डिलीवरी का भी सिस्टम है अगर आपको चाहिए। हमारे यहाँ हर किस्म के तोते, बटेर, तीतर, चकोर और तमाम किस्म के परिंदे दस्तियाब हैं। इस नंबर पर कॉल करें, आपको मिलेंगे। कुछ भी चाहिए इस नंबर पे कॉल करें आपको। और अगर अभी आना है तो गार्डन इसमें मच्छी मार्केट पे खड़े हैं। पहले शेरशाह में मिल गए थे ये मेरे को, अब यहाँ मिल गए थे। ठीक है नादरीन, ओके, बहुत बहुत मेहरबानी।